जज्बात और रवाबित अहमियत रखते हैं समाजी जज्बाती नशोनुमा में मुआवनत अपने बच्चों की जिस्मानी जरूरियात का ख्याल रखना बहुत जरूरी है और ये उनकी समाजी और जज्बाती नशोनुमा को भी परवान चढ़ाता है मुखातिब करना छोटी उम्र से ही बच्चों के जज्बात को समझने से मुख्तलिफ शोबों में उनकी तवील मुद्दती नशोनुमा बशमूल उनके जज्बा नजमो जब्त में रखने और बाहिमी जाती महारतों में मदद मिलती है नौ मौलूद बच्चे ज़ायदा बच्चे बोल नहीं सकते लेकिन अपनी आवाज़ों और हरकत के जरिए वो मुख्तलिफ जज्बा का इजहार कर सकते हैं। इस एक माह के बच्चे को फीडर पिला दिया गया है और डाइपर तब्दील कर दिया गया है लेकिन वो फिर भी रो रहा है वाले को कुछ समझ नहीं आ रहा है कि क्या करें। मम की आंटी उन्हें याद दिलाती हैं कि बच्चे का रोना सिर्फ अपनी जरूरियात का इजहार का तरीका है शायद वो बेचैन है या याबत चाहता है वो मम को बच्चे को उठाने उसे गले लगाने और थपकने की तरगीब देती है तो मम ने उसे आहिस्ता से उठाया और कहने लगी oh, मम्मी यही है श्च. कुछ ही देर बाद बच्चा पुरसकून हो जाता है आंटी मम से ये भी कहती हैं अब वो अपनी मम की आवाज़ पहचान सकता है इसलिए उसे ज्यादा गले लगाएं और उसके करीब रहें इससे बच्चे को ज्यादा महफूज महसूस करने में मदद मिलेगी ऐसा लगता है कि बस वो रोना ही जानता है लेकिन वो एक या दो माह में मजीद जज्बात दिखाएगा बेबी गोद में लिए जाने और अपनी मम की नर्म आवाज सुनने के बाद आहिस्ता आहिस्ता रोना बंद कर देता है अलग होने पर परेशानी ये मम अपने नौ माह के बेटे को प्ले रूम तक ले जा रही है और एक ऐसे दोस्त से मिलती है जिसे उसने तवील अरसे से नहीं देखा था उसके दोस्त ने बच्चे को उठाने की कोशिश की तो बच्चा रोने लगता है मम पहले अपने बच्चे को चुप करवाती है फिर कुछ देर इकट्ठा खेलने के बाद मम बच्चे को अपने दोस्त के करीब लाती है बच्चा उसे कबूल करने लगता है और उसके साथ खेलते हुए हंसता है बच्चे तकरीबन आठ माह की उम्र से अलग होने पर परेशानी जाहिर करना शुरू कर देते हैं जब बच्चा देखभाल करने वाले से अलग हो जाता है और नए लोगों के इर्द गिर्द या नए माहौल में होता है तो बच्चा फिक्रमंद हो सकता है और रोना शुरू कर सकता है कुदरती नशो नुमा के ऐसे रद्द अमल को कबूल करने से वाले अपने बच्चे में तहफ़ का एहसास पैदा करके और अलग होने से बतदरीज हम आहंग होने में मदद कर सकते हैं दो साल की उम्र की पेचीदगियाँ जब बच्चा दो साल का हो जाता है तो उसके जज्बात ज्यादा पेचीदा हो जाते हैं जाती में फोख के साथ वो अपने ख्याल का ज्यादा एहसास रखने लगता है और हो सकता है कि वो तान करने के लिए कम आमादा हो क्या दर्ज झेल सूरत हाल आपको जानी पहचानी नज़र आती है ये डैड अपनी बेटी को पार्क में खेलने के लिए ले जाने के लिए कपड़े पहना रहा है उसकी बेटी जिद करने लगती है और बार बार अपना ट्राउजर पहनने ऐसी इनकार करती है डैड अपनी बेटी को नरमी से ताबुन करने की तरकीब देने से पहले तहमुल से उसे पुरसकून करता है दो साल के बच्चे आसानी से झुंझला जाते हैं और उन्हें संभालना मुश्किल हो सकता है ताहम चीजों को उनके नुकता नज़र से देखकर और सब्र से रहनुमाई फराहम करके वाले अपने जज्बात पर काबू पाने में उनकी मदद कर सकते हैं स्कूल में दाखिले से पहले वाले बच्चे स्कूल में दाखिले से पहले वाले सालों में दाखिल होते हुए आपके बच्चे को ये सीखने की जरूरत है कि अपने साथियों के साथ कैसे चलना है आप उसे अपने दोस्तों के साथ खेलने के मजीद मौा दे सकते हैं और दूसरों की जरूरियात और जज्बात का खयाल रखने में उसकी रहनुमाई कर सकते हैं बच्चों का एक ग्रुप पार्क में खुशी से खेल रहा है एक बच्चे की दादी और डैड ग्रुप को ए खेलते हुए देख रहे हैं जब दादी कहती है तुम्हारा बेटा हर वक्त सिर्फ खेलता है तुम उसका किसी क्लास में दाखला क्यों नहीं कराते डैड इख्तलाफ करते हैं और वजाहत करते हैं बच्चों के लिए खेलना जरूरी होता है दूसरों के साथ रहने का तरीका सीखने के दौरान वो मज़े कर सकते हैं जब वो बात कर रहे होते हैं लड़का एक और बच्चे के साथ स्प्रिंग राइडर पर बहस करने लगता है पहले मैं, पहले मैं, वाह नहीं मैं खेल रहा हूँ तो डैड उसके पास जाता है और अपने बेटे को पुरसकून करता है और उन्हें बारी बारी खेलने की तरकीब देता है स्कूल में दाखिले से पहले वाले बच्चे अपने और दूसरों के जज्बात में फ़र्क समझना शुरू कर देते हैं वो अपने दोस्तों के साथ खेलना भी पसंद करते हैं लेकिन फिर भी बाहमी महारतों को फ़रो देने के लिए उन्हें वाले की रहनुमाई की जरूरत है बच्चे पैदाइश से ही मुख्तलिफ जज्बात का इजहार करते हैं उनकी बढ़ोतरी की जरूरियात का जवाब देकर और मुनासिब रहनुमाई फराहम करके वाले इन समाजी जज्बाती और मजमू नशो के लिए एक मज़बूत बुनियाद रख सकते हैं ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है बच्चों की समाजी और जज्बाती नशोनुमा के बारे में मज़दूम के लिए और बच्चों के जज्बात का जवाब कैसे दिया जाए बर करम जज्बात की कोचिंग पर तजावीज और जज्बात की कोचिंग के पाँच मराहल पर वीडियोस देखें आप डब्ल्यू पर डब्ल्यू डॉट एफ एच फैमिली हेल्थ सर्विस महकमा सेहत की वेबसाइट भी मुलाजा कर सकते हैं और मुतल पैम्फलेट से रुजू कर सकते हैं ये वीडियो महकमा सेहत की फैमिली हेल्थ सर्विस की तरफ से तैयार की गई है